Hello students, continuing with our previous lecture on Newton's laws of motion. Today's topic is principle of conservation of principle of conservation of linear momentum. According to this principle, the total linear momentum of a system is constant if the net structural force acting on the system is zero. If the net external force acting on the system is zero. Agar kisi system pe net external force acting zero hai, to system ki linear momentum total linear constant rahegi. Or in an isolated system, iske upar koi external force act na karega. In an isolated system, the total linear momentum of the system remains constant or conserved. But according to Newton's second law of motion, what is the force acting on the system? Force acting on the system is equal to MV. This is also written as dp, that is rate of change of linear momentum with respect to time. Now, if F is equal to 0, that is, if the net external force acting on the system is 0, that is F is 0, graph 0 ho jaye, which means that is F is kya barabar hai dp/dt, then dp/dt is equal to 0. मैंने आपको मैथमेटिकल टूल्स में बताया था कि डेरिवेटिव ऑफ ए कॉन्स्टेंट इज जीरो. दैट मीन्स इफ डेरिवेटिव ऑफ समथिंग इज जीरो, दैट क्वांटिटी इज, किसी क्वांटिटी अगर डेरिवेटिव जीरो है तो क्वांटिटी क्या होगी? कॉन्स्टेंट होगी. दैट इज पी इज इक्वल टू, दैट इज पी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. प्रूव हो गया कि नॉर्थ जोनल फोर्स इज एक्टिंग ऑन द सिस्टम, द टोटल लिनियर मोमेंटम ऑफ द सिस्टम रिमेंस कॉन्स्टेंट. तो सपोज करो नाउ जो सिस्टम है, ये सिस्टम है, इसके इसमें एन पार्टिकल्स है, मास एम वन, इसमें एन पार्टिकल्स है, ठीक है, जिनकी मोमेंटम है पी वन पी टू पी थ्री सोन पी एन. द सिस्टम कंसिस्ट ऑफ एन पार्टिकल्स. कमिंग द टोटल मोमेंटम ऑफ द सिस्टम की पी वन प्लस पी टू प्लस पी थ्री सोन अप टू पी एन, दिस इज द टोटल मोमेंटम ऑफ द सिस्टम. नाउ इफ एफ एक्सटर्नल इज द फोर्स एक्टिंग ऑन द सिस्टम, देन इस सिस्टम पे एफ एक्सटर्नल फोर्स एक्ट कर रही है. इज द फोर्स एक्टिंग ऑन द सिस्टम, देन व्हाट इज द एक्सटर्नल फोर्स? दिस इज डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू पी of P, that is derivative with respect to T of P1 plus P2 plus P3 so on up to PN. Now if F external is equal to 0, अगर external force 0 है तो what is derivative with respect to T P1, P2,
P2, P3, so on up to PN. This is zero. If derivative of anything is zero, then that contains constant. So this proves the law or the principle of conservation of momentum. That is, if the external force acting on a system is zero, then the total linear momentum of the system remains constant. System ki total linear momentum jo hai wo constant rahegi. Now, we will take some illustrations of the law of conservation of linear momentum. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम की कुछ एग्जांपल्स. फर्स्ट है, व्हेन अ बुलेट इज फायर्ड फ्रॉम अ गन, द गन रिक्वायर्स fired from a gun, the gun requires or it gives a push in the backward direction. So how is it there? Suppose this is gun and this is bullet. M is the mass of the gun and small m is the mass of the bullet. Capital M mass of gun, small m is mass of bullet and small v is the muzzle velocity of the bullet after firing. Capital V is the velocity of recoil of gun. After firing. Now, according to the law, we have to apply the law, we have to prove the law of conservation of linear momentum. कैसे लगाएंगे? तो व्हाट इज मोमेंटम ऑफ सिस्टम? मोमेंटम ऑफ सिस्टम बिफोर फायरिंग. सिस्टम की मोमेंटम क्या होगी बिफोर फायरिंग? इट इज टोटल मास, दैट इज मास ऑफ गन प्लस मास ऑफ बुलेट इनटू जीरो. बिकॉज बोथ मास एंड गन आर एट रेस्ट बिफोर फायरिंग, बोथ आर एट रेस्ट. देन momentum of system. System means gun plus bullet. After firing क्या होगी इसकी? This is MD plus MD. Here small v is the velocity of bullet and capital V is the velocity of gun. After firing, what is the total momentum? Mass of bullet into velocity of bullet, mass of gun into velocity of gun. This is the total momentum after firing. According to law of conservation of linear momentum, momentum before firing is equal to momentum
is equal to momentum after firing. That is, momentum before firing is zero and after firing is mv plus m into small v. So what is capital mv? Is equal to minus small mv. So what is capital v? Minus m upon capital m into small v. That is v is equal to minus. Here the minus sign shows that minus sign kya show kar raha hai, that v and capital v and small v are in the opposite directions. Capital v or small v opposite directions will be. That is why the gun requires. Okay. Capital m is the mass of the gun, small m is the mass of the bullet, v is the velocity of muzzle. Means this speaks about guns upon delay. Capital V, velocity of required of gun after firing. So what is momentum of system before firing? Mass of gun plus mass of bullet into zero because both are at rest. After firing, momentum after firing kya hoga? Gun ki velocity hai capital V aur bullet ki velocity hai small v. So momentum of bullet plus momentum of gun. So law of conservation of momentum ke mutabik kya hai? No external force was active on the system. So momentum before firing is equal to momentum after firing. That is zero is equal to capital N V plus small n V. यहां से कैपिटल बी निकालोगे आएगा माइनस स्मॉल एम अपॉन कैपिटल एम इनटू स्मॉल बी. तो नेगेटिव साइड शोज दैट कैपिटल बी एंड स्मॉल बी आर इन द अपोजिट डायरेक्शन. दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड रिक्वायर्ड वेलोसिटी. नाउ फर्दर डिस्कशन ऑन दिस. नाउ इन केस ऑफ हैवी गन एम इज मच ग्रेटर देन स्मॉल एम. हैवी गन में एम इज मच ग्रेटर देन स्मॉल एम. अगर एम इज मच ग्रेटर देन स्मॉल एम तो वी इज मच स्मॉलर देन स्मॉल वी. कैपिटल वी भी क्या है? बहुत कम होगी. दैट इज वेलोसिटी ऑफ प्रोपेलर ऑफ द गन इज मच स्मॉलर देन द वेलोसिटी ऑफ द गन. इसका मतलब क्या हुआ? हैवियर गन विल रिक्वायर विथ स्मॉलर वेलोसिटी एंड वाइस वर्सा. अगर गन जो है वो उसका मास कम है, लाइटर गन है, तो उसकी रिक्वायर ज्यादा होगी. ठीक है, अगर हैवियर गन है तो उसकी रिक्वायर क्या होगी? कम होगी. वाइल फायरिंग द बट ऑफ द राइफल शुड बी टाइटली प्रेस्ड अगेंस्ट द शोल्डर. तो जब गन से फायर किया जाता है तो उसकी बट पीछे वाला जो होता है दैट इज कॉल्ड बट, उसको शोल्डर के साथ लगा लेते हैं वाइल फायरिंग. वाई? बिकॉज बाय प्रेसिंग द गन अगेंस्ट द शोल्डर गन एंड द बॉडी बिकम्स वन पार्ट. तो द वेट ऑफ योर बॉडी एड्स टू द वेट ऑफ द गन एंड रिक्वायर्ड वेलोसिटी विल बी लेसर. तो योर शोल्डर इज नॉट हर्टेड. इट विल फायर फ्रॉम अ डिस्टेंस. इट विल स्ट्रक योर शोल्डर. सो द बट इज ऑलवेज हेल्ड टाइटली अगेंस्ट द शोल्डर. से क्या होगा? इफ द एज कैपिटल एम इंक्रीजेस, ठीक है, और बॉडी वेट आल्सो एड्स टू द गन, गन को टच करोगे तो गन और बॉडी एक हो जाएगी. रिक्वायर्ड वेलोसिटी डिक्रीजेस. नेक्स्ट है रॉकेट्स एंड जेट्स. जितने भी रॉकेट होते हैं दे वर्क ऑन दिस प्रिंसिपल. रॉकेट में क्या है? यहां पे फ्यूल बर्न, फ्यूल हॉट गैसेस कम्स डाउन एंड रॉकेट गोज अप. दिस इज ड्यू टू कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम. ऐसी है व्हेन ए पर्सन गेट्स ऑफ ए बोट टू द शोर. ठीक है, किस्ती में से छलांग लगाता है किनारे पे, द बोट रिक्वायर्स, आप आगे को छलांग लगाओगे बोट बैकवर्ड जाएगी. वाई? टू कंजर्व मोमेंटम. ऐसी है टू मूव ऑन ए फ्रिक्शनलेस फ्लोर. फ्लोर है दैट इज फ्रिक्शनलेस. सपोज यू आर कॉट ऑन ए फ्रिक्शनलेस फ्लोर, यू कैन नॉट वॉक ऑन ए फ्रिक्शनलेस फ्लोर, तो हाउ टू कम आउट ऑफ दैट फ्लोर? वन शुड स्नीज और स्पिट और ब्लो एयर फ्रॉम हिज माउथ. वो क्या करेगा? जोर जोर से छींक मारे, छींक मारो या मुंह में हवा भर के उसको आगे को ब्लो करो. ठीक है, ब्लो एयर और स्पिट, थूको जोर जोर से. और इफ यू हैव एनी थिंग्स अराउंड यू, सपोज स्टोन अराउंड यू, थ्रो द स्टोन इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन. इसमें क्या होगा? एज यू विल थ्रो एनीथिंग इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, स्नीजिंग, ब्लोइंग एयर, थ्रोइंग सम स्टोन इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन,
you will require back. So you can get rid of the frictionless flow. You can come out of the frictionless flow. So this was law of conservation of linear momentum. Now some numericals on this. This is the NCERT problem. A batsman hits back a ball straight in the direction of the bowler without changing its initial speed of 12 meter per second. एक batsman क्या करता है? Ball है. Ball batsman की तरफ आई. This is back. He hits it back. ऐसे 12 meter per second. He hits it back with the same speed. Back. Hits back. If the mass of the ball is 0.15 kg, इसमें mass of ball is given. Mass of ball is 0.15 kg. But the initial speed of the ball? 12 meter per second velocity. And what is the final velocity? This is minus 12 meter per second because direction changes. He hits it back. Velocity is minus, the final velocity is minus 12 meter per second. Determine the impulse imparted to the ball. Yes, here we have to calculate impulse. We studied in the previous lecture what is impulse. Impulse is equal to change in momentum, that is m into v minus u. Mass is 0.15 minus 12 minus 12. Okay. This one multiplying gives minus 3.6 newton second or kilogram meter second. So this is the impulse. Okay. This is the impulse imparted to the ball. Next, is problem 2. 2 billion balls, each of mass 0.05 kg. So there are 2 billion balls, dono ka mass hai 0.05 kg. Moving in opposite direction with speed 6 meters per second. Balls are moving in opposite direction. This is, each is moving with 6 meters per second. Suppose, and its velocity is minus 6 meters per second. Collide, dono collide hoti hai. And rebound. Aur rebound hogi. With the same speed. इसकी स्पीड क्या होगी माइनस 6 मीटर पर सेकेंड और इसकी स्पीड क्या बन जाएगी रीबाउंड विद द सेम स्पीड बट इज द इंपल्स इंपार्टेड टू ईच बॉल ड्यूरिंग ड्यू टू द अदर बट इज द इनिशियल मोमेंटम ऑफ ईच बॉल पहले मैं इस बॉल की बात कर रहा हूं इसकी या उसकी उनकी निश्चित मोमेंटम है एम यू वेयर एम इज द मास कितना है इसका 0.5 केजी मल्टीप्लाइड बाय यू यू इज 6 सो दिस गिव्स 0.3 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड व्हाट इज द फाइनल मोमेंटम ऑफ ईच बॉल अगर मैं इनको अलग अलग ले लू तो इसकी एक वेलोसिटी पॉजिटिव है ये नेगेटिव है इसकी मैं इस तरफ डायरेक्शन ले लूंगा तो नेगेटिव है ये पॉजिटिव है यानी कि मोमेंटम की डायरेक्शन क्या हो जाएगी चेंज हो जाएगी फाइनल मोमेंटम होगी इट इज माइनस 0.3 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड सेम पॉइंट लेकिन मोमेंटम क्या हो जाएगी नेगेटिव
तो व्हाट इज इंपल्स, इंपल्स इंपार्टेड टू ईच वॉल, तो दोनों वालों को कितनी इंपल्स मिलेगी, दैट इज फाइनल मोमेंटम चेंज इन मोमेंटम, व्हाट इज इंपल्स, इंपल्स इज चेंज इन मोमेंटम, फाइनल मोमेंटम 0.3 माइनस इनिशियल मोमेंटम, दैट इज और आई कैन राइट इन एम बी माइनस एम ए, तो दिस दिस इज एम बी एंड व्हाट इज दिस मोमेंटम इंपार्टेड टू ईच वॉल, फाइनल मोमेंटम क्या है आपकी एम बी, एम बी माइनस एम यू, दिस इज माइनस 0.6 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, इंपल्स इंपार्टेड टू द टू बॉल्स विल बी अपोजिट डायरेक्शन, इस बॉल का इस डायरेक्शन में इंपल्स मिलेगी उसको उस डायरेक्शन में मिलेगी, इंपल्स इंपार्टेड टू द टू बॉल्स विल बी अपोजिट डायरेक्शन, एन इंपॉर्टेंट नोट, दिस इज इफ ए बॉडी ऑफ मास एम मूविंग विद ए वेलोसिटी यू, बॉडी ऑफ मास एम मूविंग विद ए वेलोसिटी यू स्ट्राइक्स ए रिजिड सरफेस, हिट्स ए सरफेस नॉर्मली एंड रीबाउंड विद द सेम स्पीड, और उस सेम स्पीड से रीबाउंड कर जाती है, ऐसे यू से गई माइनस यू से वापस, ठीक है, तो बड़ी तक चेंज इन मोमेंटम, चेंज इन मोमेंटम ऑफ द बॉडी क्या होगी माइनस टू एम बी, बॉडी स्ट्राइक्स द सरफेस नॉर्मली एट 90 डिग्री एंड ही बाउंड विद द सेम स्पीड, देन इट्स चेंज इन मोमेंटम विल बी माइनस टू एम बी, इज द फर्स्ट सेकेंड. Now, if the body hits the surface at an angle theta with the normal, body is moving with velocity u, speed u, and rebounds with the same speed, it is going along AO and returns along AB at the same angle theta, same angle pe wo reflect back hogi, wahan se rebound karegi with the same speed. Then the change in momentum is this is minus 2 m u cos theta. Basically क्या है इसका component बनेंगे, इसका इस तरफ component बनेगा, this is u cos theta और इस तरफ बनेगा u sin theta. जब body जैसे वापस आएगी इसका एक कंपोनेंट ऐसे बनेगा, दिस इज माइनस यू कॉस थीटा इस डायरेक्शन में, एंड इसका स्ट्रक्चर में कंपोनेंट क्या बनेगा यू साइन थीटा, यू सी दैट दिस इज यू कॉस थीटा, वापस में माइनस यू सब कॉस थीटा, लेकिन साइन जरा जो कंपोनेंट अलोंग द सरफेस है, अलोंग द सरफेस कंपोनेंट है यू साइन थीटा, इसकी डायरेक्शन सेम है, डज नॉट चेंज, नॉर्मल कंपोनेंट चेंज, इसके कारण जो चेंज इन मोमेंटम है दैट विल बी अलोंग द अलोंग नॉर्मल टू द सरफेस, दिस विल बी अलोंग नॉर्मल टू सरफेस एंड देयर इज नो चेंज इन मोमेंटम along the surface. इस सर्फेस के अलाउ इस डायरेक्शन में देयर इज नो चेंज इन मोमेंटम, ओनली चेंज इन मोमेंटम इज इन द नॉर्मल डायरेक्शन, एंड व्हाट इज दिस, दिस इज अ चेंज, तो यू शुड रिमेंबर दिस टू फॉर्मूला, यू कैन अप्लाई इट डायरेक्टली एज ए शॉर्टकट, या कोई बॉडी किसी चीज को स्ट्राइक कर रही है तो उसकी चेंज इन मोमेंटम क्या होगी, दो ही केस हो सकते हैं, या नॉर्मल स्ट्राइक करेगी या एंगल, अगर किसी केस में ये एंगल दिया होगा, दिस एंगल इज गिवन, सो दिस इज 5, यू कैन कैलकुलेट थीटा, थीटा इज इक्वल टू
पहले कैलकुलेट करो थीटा इक्वल टू 90 माइनस फाइव, देन पुट हियर द वैल्यू ऑफ थीटा. अगर एंगल विद सरफेस दिया हुआ है तो यू हैव टू फाइंड द एंगल नॉर्मल. इसके बाद मेरिकल शुरू कर दो. इसलिए बेस एनसीआर एनसीईआरटी का मेरिकल है, इन्वेस्टमेंट डिफ्लेक्ट से बाल बाय 45 डिग्री विदाउट चेंजिंग इट्स इनिशियल स्पीड. ठीक है, एक बैट्समैन है ऐसे ही डिफ्लेक्ट से बॉल, वो एक बॉल को डिफ्लेक्ट करता है बाय एंगल 45 डिग्री विदाउट चेंजिंग इट्स स्पीड. विच इज इक्वल टू 54 किलोमीटर पर आवर स्पीड दी हुई है 54 किलोमीटर पर आवर दैट इज 54 इंटू 5 अपॉन 18 इज इक्वल टू 15 मीटर पर सेकेंड एंड मास ऑफ द बॉल गिवन है मास ऑफ बॉल इज 0.15 केजी दिस इज स्मॉल. बड़े ने इम्पल्स इम्पार्टेड टू द बॉल, तो कितनी इम्पल्स इम्पार्ट होगी बॉल को, बड़े इम्पल्स इज इक्वल टू 22 LA, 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 22 LA,
या यहाँ पे कुछ एंगल चेंज कर देंगे, 60 कर देंगे, 30 आ जाएगा, स्टैंडर्ड वैल्यू बन जाएगा। तो इसको हम सिंपलीफाई करेंगे, इट इज कमिंग अबाउट, इट इज कमिंग 4.60 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड इज द इम्पल्स इम्पार्टेड टू द बॉल। ये हो गया क्वेश्चन, 45 से रिफ्लेक्ट कर रहा है, नॉर्मल ड्रा करो तो एंगल कितना हो गया, बॉल वॉज कमिंग एट एन एंगल ऑफ 22.5 डिग्री मीटर नॉर्मल, और उसी एंगल पे क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। तो ये हमने जो नीचे वाला केस किया है, बॉल स्ट्राइक्स एट सम एंगल एंड रिफ्लेक्टिव विद द सेम स्पीड एंड चेंज इन मोमेंटम इज -2 cos θ। यहाँ पे इम्पल्स निकाल लेते हैं, इम्पल्स इज ऑल्सो इक्वल टू चेंज इन मोमेंटम। Another problem from NCERT. Two identical billiard ball strike a rigid ball with the same speed but at different angles and get deflected without any change in speed as shown in figure. तो ये question we have just मैंने आपको समझाया notes जो है वही वाला question. That is problem 5 from notes. Problem 5 from my notes. A nucleus is at rest in the laboratory frame of reference. तो एक nucleus है, this is at rest in the laboratory frame of reference. Show that if it disintegrates into two smaller nuclei, the product must be emitted in the opposite direction. तो this is just like gun end. जरा अगर इसके दो parts हो जाए तो ये प्रोडक्ट सपोज डायरेक्शन में फ्लाई करेंगे, दिस इज जस्ट सिमिलर एज रिकॉयल ऑफ गन, तो यू कैन डू इट। एंड 6 प्रॉब्लम है ही रिकॉयल ऑफ गन की, वो भी आप कर लेंगे। उसके बाद है कनेक्टेड मोशन, मोशन ऑफ बॉडीज कनेक्टेड बाय string passing over a pulley.
snow bodies connected to a string passing over a pulley. This is a pulley. Take a which is fixed to a rigid support. Pulley is also called Atwood's machine. Pulley is also called Atwood's machine. This is body which is connected to two masses M1 and mass M2. Here we have taken M1 is greater than M2. Now this thing is the string that is inextensible. लंबा नहीं होगा, फ्लेक्सिबल है और इनएक्सटेंसिबल है एंड देर इज नो फ्रिक्शन, नो फ्रिक्शन बिटवीन स्ट्रिंग एंड पुली, और पुली भी फ्रिक्शन लेस है. पुली दिस इज यस पोजिंग पुली फ्रिक्शन लेस. नाउ इसमें क्या होगा, बिकॉज M1 इज ग्रेटर देन M2, तो क्या होगा, दिस मूव्स डाउनवर्ड, दिस मूव्स आप देखिए पुली ऐसे रोटेट करेगा. बड़ी द टेंशन इन दिस स्ट्रिंग टी, टी इज द टेंशन इन दिस स्ट्रिंग. टेंशन का मतलब क्या होता है, खिंचाव. ठीक है, वेट नीचे एक्ट करेगा, टेंशन ऊपर एक्ट करेगी. वेट नीचे एक्ट करेगा, टेंशन ऊपर एक्ट करेगी. यहां पे वेट टेंशन नीचे एक्ट करेगी, पुली के ऊपर टेंशन लगेगी, वो टेंशन यहाँ पे है इस रूप में, यहाँ ट्रांस निकल जाएगी. टेंशन हमेशा जैसे रस्सी को खींचते हैं ना, टेंशन ऐसे रखते हैं. ठीक है, एंड इन ए सिंगल स्ट्रेस, इन ए सिंगल स्ट्रिंग, एक स्ट्रिंग में टेंशन सेम होगी चाहे वो कितनी भी पुलिस के ऊपर से पास हो जाए. एक स्ट्रिंग में टेंशन सेम रहती है चाहे वो कितनी पुलिस के ऊपर से पास हो जाए, सिंगल स्ट्रिंग में. ठीक है, तो पे द टेंशन द स्ट्रिंग. इसमें M1 विल मूव डाउनवर्ड एंड M2 विल मूव अपवर्ड. अब ये देखो इसका वेट जो है, M1 जी डाउनवर्ड एक्ट करेगा, इसका वेट M2 जी डाउनवर्ड एक्ट करेगा. इसको कैलकुलेट करने के लिए क्या बनाएंगे, दैट इज कॉल्ड और इज कॉल्ड फ्री बॉडी डायग्राम. ठीक है, पहले ऑफ पहले बनाएंगे मोशन